नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको गले से संबंधित रोगों के लिए कुछ योग एवं आयुर्वेदिक उपचार बताऊंगा कि कैसे हम गले के रोगों को ठीक कर सकते हैं। जैसे आजकल लोगों को थायराइड, टॉन्सिल, खर्राटे, हकलाना या किसी प्रकार का गले से संबंधित रोग हो तो उसमें हम योग एवं आयुर्वेदिक औषधियों का उपयोग कर सकते हैं। तो पहले हमें क्या करना है, उज्जाई प्राणायाम करना है। उज्जाई में हम क्या करते हैं, सांस को भरते हुए गले से आवाज करते हैं। ऐसे श्वास को भरते हैं और गले से आवाज करते रहते हैं। फिर इसको लंबा खींचते हैं। पूरा खींच के फिर होल्ड करना है। यहाँ पे चिन को चेस्ट से लगाना है। इसको हम जालंधर बंद कहते हैं और लगभग 10-20 सेकंड होल्ड करके फिर अपनी चिन को उठाएंगे और राइट नोज को प्रेस करेंगे, लेफ्ट से सांस को बाहर छोड़ देंगे। ये 1 साइकिल हुआ। तो ऐसे हमें 5 बार 7 बार धीरे धीरे बढ़ाते हुए 21 टाइम तक डेली करना है। 21 बार तक करना है। पूरा भर के रोक के रखना है। फिर अपनी दाहिना नस को दबा के बाएं से सांस को बाहर छोड़ना है। ये 2 टाइम हुआ। सांस को भरते हुए गले से आवाज करना है। तो इस प्राणायाम को आप 11 से 21 बार तक करें डेली, तो धीरे धीरे गले के रोगों में लाभ हो जाता है। पहले ही दिन से लाभ होता है और आप इसको कंटिन्यू 21 बार तक डेली करेंगे तो हफ्ते 15 दिन में आपका थायराइड, टॉन्सिल आदि कंट्रोल होने लगेंगे। फिर हमने करना है सर्वांग आसन, जो कि गले के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन इसकी सावधानी है। जिनको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है उनको नहीं करना, जिनको बहुत ज्यादा हाई बीपी होता है उनको नहीं करना, बाकी लोग कर सकते हैं। सर्वांग आसन में आप आराम से ऐसे लेट जाए और लेटने के बाद दोनों पैर ऊपर उठा के इतना करना है। और जो पूरा पैरों को ऊपर ना उठा पाए तो केवल यहाँ तक होल्ड कर सकते हैं, इतना। तो ये हमारा सर्वांगासन है। इसको 2-3 मिनट करना है डेली। सुबह खाली पेट ही करना है, जो मैं क्रिया बता रहा हूँ। फिर इसके बाद अगला जो आसन है वो है हलासन। पैरों को पीछे ले जाएंगे जमीन तक। यहाँ पे हम श्वास को नॉर्मल कर सकते हैं, श्वास को ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं पीछे पैरों को टच करके। तो ये हलासन हुआ। एक इसको भी 2-3 मिनट करना है। फिर इसके बाद एक आसन होता है सेतुबंध। सेतुबंध में आप पैरों को फोल्ड करके ऐसे पकड़ लें हील के पास। फिर सांस को भरना है और ऊपर खींचना है। फिर वापस थोड़ी देर रोक के रखना है। जैसे स्टार्टिंग में आप 10 सेकंड रोकें तो 20-30 सेकंड, आधा 1 मिनट तक होल्ड कर सकते हैं सांस को भर के। अगर आप ज्यादा देर रोकेंगे तो सांस को नॉर्मल भी कर सकते हैं। 10-20-30 सेकंड रोकना है तो आप यहाँ पे सांस को अंदर रोक के रख सकते हैं। कम बैक। तो ये हुआ सेतुबंध आसन। फिर नेक्स्ट आसन है उष्ट्रासन। उष्ट्रासन में क्या करना है, आप ऐसे नीचे बल खड़े हो जाएं और इसमें 2 वेरिएशन है। जो पूरा नहीं कर सकते तो वो आधा कर लें। इसका ऐसे सांस को बच्चे पीछे जाते हैं, थोड़ी देर होल्ड करते हैं, देन कम बैक। और जो पूरा कर सकते हैं तो पूर्ण उष्ट्रासन करें। इस प्रकार जाते हैं, हील को पकड़ते हैं। हील को पकड़ने के बाद पीछे देखते हैं और सांस को आप अंदर भी रोक के रख सकते हैं और ज़्यादा देर रोकना है तो नॉर्मल कर सकते हैं। फिर आप वापस ऐसे लेवल को में आके थोड़ी देर होल्ड करें। होल्ड करने के बाद आप सीधे बैठ जाएं
और सीधे बैठ के अपनी ब्रीदिंग को नॉर्मल कर लें। फिर आयुर्वेदिक उपचार में क्या है, एक तो है कंठामृत, एक मेडिसिन आती है आयुर्वेदिक है, पतंजलि की स्टोर पे आपको कहीं भी मिल सकती है। कंठामृत की एक एक गोली या दो दो टैबलेट आप सुबह शाम लेते रहें, दिन में भी एक दोपहर में भी ले सकते हैं। तो ये जो कंठामृत टैबलेट है ये थायराइड के लिए, टॉन्सिल के लिए काफ़ी अच्छी है। गले में खराश रहना, खांसी होना बहुत अच्छी है, इसको आप जरूर यूज करें। बाकी योगाभ्यास को करें तो निश्चित आपको गले के रोगों में लाभ होगा। धन्यवाद।